आज मैं लेकर आया हूँ ये ARH कंपनी का डाटा केबल RR111 2A एम्पियर फास्ट चार्जिंग है डाटा केबल है। ये अंदर से दिखाता हूँ आपको। अंदर से ये इसकी डाटा केबल ARH कंपनी है, ब्रांडेड चीज़ है। अपनी शॉप से ले जाइएगा होलसेल। ये डाटा केबल अपनी शॉप पे बिल्कुल सस्ती मिल जाएगी, मात्र 150 रुपये में। आज ही ले जाइए अपनी शॉप से। ये डाटा केबल है ARH कंपनी। कॉन्टैक्ट नंबर अपना यूट्यूब चैनल पे लिखा हुआ है, वो सब्सक्राइब करें।